उत्तराखंड के मुनस्यारी में स्थित आर.एस. तोलिया पीजी कॉलेज में बीएड परीक्षा के लिए राजस्थान के बालोतरा के 4 छात्रों ने अनोखा कदम उठाया। भारी बारिश और भूस्खलन के कारण मुनस्यारी जाने वाली सभी सड़कें बंद हो गई थी, जिससे ये छात्र परीक्षा केंद्र तक नहीं पहुंच पा रहे थे। ऐसे में उन्होंने हल्द्वानी से हेलीकॉप्टर किराए पर लिया और निर्धारित समय पर परीक्षा केंद्र पहुंचने में सफल रहे। इन छात्रों का कहना है कि यदि वो परीक्षा में शामिल नहीं होते तो उनका 1 साल बर्बाद हो जाता। हेलीकॉप्टर की एक तरफ की यात्रा का किराया 5200 प्रति छात्र था। उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के बीएड परीक्षा प्रभारी सोमेश कुमार ने बताया कि परीक्षा केंद्र का चयन स्वयं उम्मीदवारों ने ही किया था।